तो भैया पहले एक बार पीसी देख लो। कैसा लगा, मजा आया ना। तो इस पीसी को बिल्ड करने का पर्पस था वीडियो एडिटिंग, गेमिंग, और इससे भी इंटेल का प्रोसेसर है तो मल्टीटास्किंग तो आराम से हो जाएगा। देखो बहुत पीसी बिल्ड किया, अलग अलग पर्पस, अलग अलग बजट वाला। तो पहले हम इसका कॉन्फ़िगरेशन बता देते हैं, फिर करेंगे पीसी को बिल्ड। इसमें प्रोसेसर है i5 का 14600K और इसमें 14 कोर 20 थ्रेड देता है, जो हाई परफॉर्मेंस और मल्टीटास्किंग के लिए बहुत पावरफुल है। ये प्रोसेसर हाई एंड गेमिंग एडिटिंग के लिए भी यूज होता है। रैम का बात करें तो 16 जीबी का 2 रैम यूज कर रहे हैं, 5200 मेगाहर्ट्ज कॉर्सर ब्रांड का। एडिटिंग के लिए कम से कम तो 32 जीबी रखना ही चाहिए। SSD 1 TB WD ब्लैक 7300 रीड राइट स्पीड वाला, और SSD ब्लैक में तो फेमस स्पीड के चलते ही है। अच्छा परफॉर्मेंस है इस SSD का। Gen 4 में जो आ जाता है। अब सारा पार्ट को जिसमें ठूसेंगे बोले तो लगाएंगे B450M मदरबोर्ड। इस बोर्ड में रैम का 4 स्लॉट, SSD का 2 स्लॉट, ग्राफिक्स कार्ड का 2 स्लॉट, टाइप C मदरबोर्ड में फ्रंट पैनल का सपोर्ट भी है। और MSI को तो जानबे करते हो, कम पैसा में ज्यादा फीचर घुसा देता है। और GPU है RTX 4060 8GB वाला। मेनली एडिटिंग करना है तो RTX 4060 जरूरी है। K सीरीज का प्रोसेसर है तो लिक्विड कूलर लगाना मस्ट है, इसलिए आइस 360 एंटीस्पोर्ट का लिक्विड कूलर। पावर सप्लाई 650 वाट 80+ ब्रॉन्ज। अब इसी पावर सप्लाई से सारा कंपोनेंट का काम हो जाएगा। और कैबिनेट है व्हाइट थीम पे क्रिस्टल X3 एंटीस्पोर्ट कंपनी का, जिसमें पहले से 3 फैन दिया है और स्पेस अच्छा खासा है। तो भैया फाइनली अब करते हैं पीसी बिल्ड।
तुमको जानकारी के लिए बता दे, ये पीसी भी एक यूट्यूबर का है, वो भी यूट्यूब से देख के ही ये पीसी बिल्ड करवाए हैं। अब ये पीसी का कॉस्ट जानने के लिए डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, और कोई जानकारी चाहिए तो हमारे वेबसाइट पे जाके नंबर है उससे चैटिंग कर सकते हो। अब यहाँ तक टिके हो और वीडियो पसंद आया तो एक लाइक कर देना। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।